Kindness makes you the most beautiful person in the world, no matter what you look like. दया आपको जिंदगी का सबसे खूबसूरत इंसान बना देती है, फिर चाहे आपकी सूरत कैसी भी हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज मैं बात करूंगा अलसी के बीज के बारे में, क्या गुण और क्या फायदे होते हैं, इस बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आप लाइक कीजिए। कुछ पूछना बताना तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। अलसी को हम तीसी और फ्लैक्सीड भी कहते हैं। ये सरसों, मूंगफली और तिल के जैसे इसमें तेल का स्रोत होता है। आप सभी तो इस बारे में जानते होंगे, लेकिन ये हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करने में भी हमारी ये बहुत मदद करता है। यहाँ तक कि महात्मा गांधी जी भी हमेशा कहते थे कि जिसने भी अलसी का सेवन किया वो स्वस्थ और निरोग रहता है। इसके अंदर में ओमेगा 3 पाया जाता है, जो हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में, उसे जमे होने। अलसी हमारे शरीर में कफ, वात और पित्त के दोषों को रोकता है। और दूसरी बात, अगर किसी को भी खांसी या फिर दमा के जो मरीज हैं उनके लिए अलसी का काढ़ा बहुत ही फायदेमंद है। इसके लिए आप क्या करेंगे, 1 चम्मच अलसी को आप पानी में भिगो देंगे। 12 घंटे के बाद इसका आप काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। सुबह का भिगोया हुआ अलसी रात को आप काढ़ा बनाकर पिए, और रात का भिगोया हुआ अलसी का पानी सुबह उठकर इसका काढ़ा बनाकर आप पिए। आपके लिए खांसी में और दमा में बहुत फायदेमंद। अगर कहीं पर जल गया हो तो आप क्या करेंगे, जले हुए स्थान पर आप अलसी का तेल और चूने का निथरा हुआ पानी, इन दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर आप जले हुए स्थान पर लगाते हैं तो जलन से काफी आराम मिलता है। अलसी का सेवन करने का तरीका क्या है? सबसे पहले आप एक बार में 100 ग्राम या 200 ग्राम अलसी लेंगे। इसे आप गरम आंच में कढ़ाई में डालकर चढ़ाएंगे। आग की आंच कम होनी चाहिए। साथ में आप कढ़ाई में घी के थोड़े से छींटे भी डाल देंगे, जरा सा घी। और जब अलसी चट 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 करने लग जाए तो इसे आप नीचे उतार लेंगे और ठंडा करके मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे और इसे एक बोतल में बंद करके रख लेंगे। अब कोई भी रोग के अनुसार आप उस अलसी का सेवन कर सकते हैं, 1 या 2 चम्मच जैसे रोग। अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो आप क्या करेंगे, 2 चम्मच उस भुने हुए अलसी को लेंगे और इसे आप रात को सोते समय दूध के साथ मिलाकर पी लेंगे। यह आपके कब्ज को सुबह एकदम ठीक कर देता है। और दूसरी बात, अगर आपको सर्दी या जुकाम है, खांसी है, तो आप क्या करेंगे, इसी भुने हुए अलसी को सुबह और शाम गर्म पानी में पकाकर और शहद या फिर गुड़ डालकर लेते हैं तो आपको खांसी और जुकाम में बहुत। डायबिटिक या फिर मधुमेह के रोगी, अगर आप अपने शुगर को कंट्रोल करना चाहते हैं तो अपने रोटी में 4 चम्मच अलसी पाउडर, भुना हुआ अलसी, उसे मिक्स करके रोटी बनाकर इसे खाएं। आपके शुगर इससे कंट्रोल रहे। अगर आपको नींद की कमी है या फिर मानसिक तनाव है तो आप क्या करेंगे, अलसी के पाउडर को आरंड के तेल में मिक्स करके आप इसे सर पर और तलवे पर मालिश करेंगे तो इससे आपको फायदा मिलेगा। ये थे अलसी के बारे में छोटी सी जानकारी जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। आप इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने आयुर्वेद डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं, जो आपके लिए और भी फायदेमंद होगा, ताकि वो आपको और भी अच्छे से गाइड कर सके। मेरे इस वीडियो को देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।